हेलो जी, गुड मॉर्निंग। तो आज काफ़ी दिनों की छुट्टी के बाद बेटे का लंच पैक किया तो मैंने बनाए थे पराठे, साथ में ही मखाने और पनीर की यम्मी वाली सब्जी, साथ में शॉर्ट ब्रेड्स भी आज काफ़ी दिनों बाद दिए थे उसको, पियर्स साथ में कुछ थे ड्राई फ्रूट्स और ऐसा थोड़ा सा खट्टी मीठी नमकीन उसको अच्छी लगती है। और साथ में ही मैंने सुबह सुबह ब्रेकफास्ट के लिए उसके लिए बनाए थे मैंने सिंपल से टमाटो सैंडविच, जो कि उसके फेवरेट हैं। तो ये था आज का हेल्दी मीठा लंच। हैव अ नाइस डे। बाय बाय। लाइक शेयर।